Assalamu alaikum students, welcome to VU Education Hub. Today we are going to discuss the most repeated MCQ of mgt111 for midterm preparation. So let's get started. Our first MCQ is, which article of the constitution provides for the Islam as state religion? Article 7, Article 41, Article 2, Article 50. At first you should have understanding of all these articles. Article 7 gives us the definition of the state. Article 41 states president as the symbol of unity. Article 2 is the right answer hai, and Article 50 is about parliament. Next, we have many people dislike work, have little ambition and are unwilling to take responsibility. They belong to the, agar aap handouts se dekhen, lecture number 5 hai ye aapka behavioral school ke bare mein. Doggles, MC Gregor ne hume theory di thi, jiske accordingly logon ko do groups mein divide kar diya tha, theory X and theory Y. Theory X wale jo log hain, they have negative assumptions, they dislike work, they avoid responsibility, they need to be supervised. Jabki jo theory Y wale log honge, they have positive assumptions, they are totally opposite to theory X people, they have leading characteristics. To isme humse pucha gaya hai jo dislike karte hain work ko, to option A is the right answer, that is theory X. Next we have, the measure to get maximum possible output using minimum possible input is known as, isko hum efficiency kehte hain, jisme aapko output maximum chahiye aur input isme aapne minimum diya hua hai. Next we have, who had the civil authority of enforcing law in the town during Mughal period? Mughal period ke andar court wall was responsible for enforcing law, aur jo aapko faujdar hai, that was responsible for crime activities etc, for handling crime activities. Patwari aur tehsildar bhi iske wrong answer hai. Next, the letter D in the term post-corp refers to. Post-corp term hum use karte hain management ke andar. Isme humare paas P stand for planning, O for organizing, S for staffing, D for directing, C, O for coordinating, R for reporting and B for budgeting. To humse D ke baare mein pucha gaya hai, D stand for directing. Which of the following is not a democratic value? Democratic values aapke paas teen aati hain, individualism, equality and liberty. Ye teen aapke paas democratic values hain, judiciary iske andar included nahi hai. Unity of command describe. Unity of command mein aap orders receive karte ho from one superior. Option A is the right one, that is receive order from one superior. Which of the following point given below as merit of democracy has been wrongly listed. आपने वो बताना है जो democracy की value नहीं है. Democracy promote general welfare, ये तो right है हमारे पास. Democracy promote patriotism, ये भी right है. Freedom of expression to all, ये भी right है. जो option B दिया गया है, that is democracy lead to frequent changes in the policy of government, ये इसका democratic values में नहीं आता, तो इसलिए ये इसका right answer है. According to Chester Bernard, if employees are properly managed, the zone of acceptance extend into the zone of, okay, Chester Bernard ne hame teen zones di thi. Jo sabse pehli zone hoti hai, that is called zone of rejection. Zone of rejection ke baad second aapke paas stage aati hai, zone of acceptance. Jab aap zone of acceptance mein chale jate ho, wo bhi agar successful ho jayegi, that will be converted into the zone of indifference. Third stage aapke paas aa jayegi. Okay, option B is the right one. Next we have, the welfare or well-being of the general public is termed as, isko hum public interest kehte hain. Secretary of Finance has its office in. Secretary of Finance ka office aapke paas Islamabad mein hai, aur waise agar aap dekhen, Ministry of Finance ki office all over the Pakistan hai, but Secretary of Finance has its office only in Islamabad. Fill in the blank, people are self-motivated and enjoy the challenge of work. Theory Y wale log hain, hum isko pehle bhi discuss kar chuke hain. Which of the following is incorrectly matched? हमने वो बताना है जिसका pair इन्होंने ठीक से नहीं बनाया है. Lenord D. White, Introduction to the Study of Public Administration, ये right है. Woodrow Wilson's Article, The Study of Administration, ये भी right है. Article इन्होंने यही वाला लिखा था. Next, Max Weber, Father of Scientific Management, ये wrongly matched है, क्योंकि Max Weber ने तो हमें theory of bureaucracy दी थी, और Father of Scientific Management हम Frederick Winslow Taylor को कहते हैं. The National Assembly of Pakistan is also called as, National Assembly को हम lower house कहते हैं, और अगर आपसे ये पूछ लें Senate को, तो Senate को हम upper house कहते हैं. Article 41 of the Constitution defines, fill in the blank, as symbol of unity, defines President as the symbol of unity. The response of audience to a message or activity is termed as, इसको हम क्या कहते हैं, process, system, feedback, method. Audience की response को हम feedback कहते हैं. National Assembly of Pakistan have fill in the blank total members. National Assembly में आपके पास total 342 members हैं, including 10 non-Muslim seats.
ओके, अगर वो आपसे पूछ लेते हैं नेशनल असेंबली में कितनी मुस्लिम मेंबर हैं, तो फिर इसका राइट आंसर होगा 332, और अगर टोटल मेंबर्स की बात करें तो दैट इज़ 342। फेडरल गवर्नमेंट मीन्स, फेडरल गवर्नमेंट में आपकी क्या चीज़ें आती हैं, मिनिस्ट्रीज आती हैं, डिवीजन एंड अटैच डिपार्टमेंट्स हैं, ऑटोनॉमस बॉडी हैं, ऑल ऑफ द अबव, डी इज़ द राइट आंसर। फेडरल गवर्नमेंट में ये आपके पास तीनों चीज़ें आ रही हैं। नेक्स्ट, इट इज़ जनरली बिलीव दैट अ मैनेजर कैन सुपरवाइज फिल इन द ब्लैंक मेंबर, एक मैनेजर इफेक्टिवली 7 to 10 मेंबर्स को सुपरवाइज कर सकता है। द ट्रांसफर ऑफ अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर पब्लिक फंक्शन फ्राम द सेंट्रल गवर्नमेंट टू सबऑर्डिनेट और प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन इज कॉल्ड एज, ओके, आप अथॉरिटी को दे रहे हो फ्राम सेंट्रल गवर्नमेंट से सबऑर्डिनेट को, तो इसको हम कहेंगे डिसेंट्रलाइजेशन। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस इंक्लूड, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में फाइनेंस डिवीजन आएगा, इकोनॉमिक डिवीजन आएगा, रेवेन्यू डिवीजन आएगा, ऑप्शन डी इज़ द राइट वन, दैट इज़ ऑल ऑफ द अबव। फिल इन द ब्लैंक, स्पेल आउट स्पेसिफिक एक्शंस और नॉन एक्शंस, पॉलिसीज, रूल्स, गोल्स, प्रोसीजर्स, ये सब आपके पास प्लान्स की टाइप्स में आता है, और ये रूल्स होते हैं जो हमें बताते हैं कि हम क्या काम कर सकते हैं, विच वी आर अलाउड टू डू एंड विच वी कांट डू। नेक्स्ट, वी हैव द टोटल मेंबर्स इन द सेनेट, आर सेनेट के अंदर आपके पास टोटल 100 मेंबर्स हैं। द कैबिनेट ऑफ पाकिस्तान कंसिस्ट ऑफ, टोटल 39 मिनिस्ट्रीज पे कंसिस्ट कर रहे हैं ये। फिल इन द ब्लैंक इज द प्रोसेस ऑफ इंटीग्रेटिंग एक्टिविटीज ऑफ द सेपरेट डिपार्टमेंट, आप सेपरेट डिपार्टमेंट की एक्टिविटीज़ को इंटीग्रेट कर रहे हो, एक जगह लेके आ रहे हो, इन ऑर्डर टू अचीव ऑर्गेनाइजेशनल गोल इफेक्टिवली, दैट विल बी कॉल्ड एज कोऑर्डिनेटिंग। द आर्ट ऑफ डेलीगेशन इंक्लूड ऑल ऑफ द फॉलोइंग एक्सेप्ट, डेलीगेशन ये होता है कि आप अपनी अथॉरिटी किसी दूसरे बंदे को दे देते हो कोई भी काम करने के लिए। इसमें रिसेप्टिवनेस आएगा, रिसेप्टिवनेस इज़ द विलिंगनेस ऑफ द मैनेजर टू गिव अथॉरिटी टू समवन एल्स, विलिंगनेस टू ट्रस्ट सबऑर्डिनेट, अगर आपने किसी दूसरे बंदे को अथॉरिटी देनी है यू शुड हैव ट्रस्ट टू सबऑर्डिनेट, विलिंगनेस टू लेट अदर मेक मिस्टेक, ये भी इसमें आएगा, डिसेप्टिवनेस इसमें नहीं आएगा। ओके, ऑप्शन डी इज़ द राइट वन। प्लानिंग इज़ द फ्रेंच वर्ड प्रीवॉइंस विच मीन्स टू लुक अहेड, टू बिल्ड रिलेशनशिप, टू मेक एफर्ट, टू ऑर्गेनाइज एक्टिविटीज़, इसका मतलब होता है टू लुक अहेड। केयरफुल चेकिंग ऑफ बेसिक डाटा इज डन इन प्रोजेक्ट स्टडी, प्रोजेक्ट अप्रेजल, प्रोजेक्ट अप्रूवल, प्रोजेक्ट इम्प्लीमेंटेशन, केयरफुल चेकिंग ऑफ बेसिक डाटा इज डन इन प्रोजेक्ट अप्रेजल के अंदर हम देखते हैं। इन फिल इन द ब्लैंक द प्लानिंग बोर्ड वॉज रीडिज़ाइंड, प्लानिंग बोर्ड को हमने कौन से ईयर में रीडिज़ाइन किया है, 1948 में डेवलपमेंट बोर्ड क्रिएट किया गया था, और 1953 के अंदर प्लानिंग बोर्ड को क्रिएट किया गया था, 1958 के अंदर उसको रीडिज़ाइन किया गया है, उसके अंदर कुछ चेंजेस लाई गई हैं, ऑप्शन बी इज़ द राइट वन। हु इज़ द हेड ऑफ स्टेट इन पाकिस्तान, ये हम सबको पता है प्रेसिडेंट इज़ द हेड ऑफ स्टेट इन पाकिस्तान। द अपर हाउस ऑफ पाकिस्तान इज़ कॉल्ड एज, सेनेट को हम अपर हाउस कहते हैं, नेशनल असम्बली को हम लोअर हाउस कहते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस हैज़ इट्स ऑफिस इन कराची, लाहौर, रावलपिंडी, ऑल ओवर द पाकिस्तान, इसको हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस हैज़ इट्स ऑफिस ऑल ओवर द पाकिस्तान, बट सेक्रेटरी ऑफ फाइनेंस सिट्स इन इस्लामाबाद। फिल इन द ब्लैंक इज़ द असाइनमेंट टू अनदर पर्सन ऑफ फॉर्मल अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी, दैट इज़ कॉल्ड एज डेलीगेशन, ये डेलीगेशन की डेफिनेशन है। प्लान्स दैट इस्टेब्लिश अ रिक्वायर्ड मेथड ऑफ हैंडलिंग फ्यूचर इज़ कॉल्ड एज प्रोसीजर्स, ओके, प्रोसीजर्स हमें मेथड्स के बारे में बताते हैं कि कोई काम हमने किस तरह से परफॉर्म करना है। इन गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेशन डिसीजन आर सिंपल, नो, गवर्नमेंट के डिसीजन सिंपल नहीं होते हैं, मोनोपोलिस्टिक भी नहीं होते हैं, पर्सनल भी नहीं होते, दैट आर द प्लूरिस्टिक इन नेचर। विच ऑफ द फॉलोइंग आर्टिकल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1973 प्रोवाइड द रूल्स ऑफ बिजनेस, आर्टिकल 90 to 99 बिजनेस रूल के बारे में हमें बताता है। इन प्रोजेक्ट लाइफ साइकिल प्लानिंग कमीशन रेफर्स टू, प्लानिंग कमीशन रेफर्स टू प्रोजेक्ट प्रिपरेशन। इन प्राइवेट एडमिनिस्ट्रेशन फाइनेंशियल कंट्रोल इज़, प्राइवेट एडमिनिस्ट्रेशन में उनका फाइनेंशियल कंट्रोल ऑडिट उसमें नहीं होता है, कोई एक्सटर्नली भी उनको चेक करने वाला नहीं है, उसमें जो उनका फाइनेंशियल कंट्रोल है दैट इज़ डन थ्रू इंटरनली। अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान फिल इन द ब्लैंक इज द चीफ एग्जीक्यूटिव, प्रेजिडेंट, कैबिनेट सेक्रेटरी, चीफ मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर, ऑप्शन डी इज़ द राइट वन। द पर्पज ऑफ प्राइवेट एडमिनिस्ट्रेशन इज़, प्राइवेट एडमिनिस्ट्रेशन का पर्पज़ होता है टू अर्न प्रॉफिट। ओके, दिस वॉज ऑल अबाउट MCQ111 मिड टर्म प्रिपरेशन। इफ़ यू लाइक इट प्लीज़ डू लेट मी नो इन कॉमेंट सेक्शन। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।